हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में जिसका नाम है आगरा बाइक मैकेनिक। तो दोस्तों ये है हीरो का मैस्ट्रो एज। तो इसमें आज हम चेंज करने वाले हैं जो इसका कौन सेट है, यानी कि गोली प्यालियाँ चेंज करेंगे। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों ये चिमटे में लगने वाली प्याली है जो कि काफ़ी ख़राब हो चुकी है। इसमें काफ़ी निशान भी आ रहे हैं, तो इसे हम चेंज करेंगे। और ये इसमें ऊपर लगने वाली प्याली है, तो ये यहाँ से चटकी हुई है, यानी कि ये टूटी हुई है। तो इसे आप देख भी पा रहे होंगे। तो दोस्तों इसी भी हम चेंज करेंगे। तो गाड़ी हो चुकी है कंप्लीट। अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ इसे लाइक शेयर जरूर करें अपने दोस्तों के साथ। तो मिलते हैं ऐसी किसी नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए धन्यवाद।